दोस्तों, कुलदीप सिंह के घरेलू उपचार चैनल पर आपका स्वागत है। अस्थमा, खांसी, बलगम के इलाज के लिए चैनल को लाइक करें। खांसी जो रात में बढ़ती है तो एक चुटकी हल्दी के साथ देसी घी गर्म करके सोने से पहले लें, तुरंत आराम मिलेगा। सीढ़ियाँ चढ़ते वक्त सांस फूलता हो तो 2 लहसुन की कली 2 चम्मच शहद के साथ लें, फेफड़ों की ताकत बढ़ेगी। पुराना ब्रोंकाइटिस हो तो बांस के पत्तों का काढ़ा रोज सुबह बना कर लो, बलगम कम बनेगा, फेफड़े मजबूत होंगे। धूम्रपान से फेफड़े खराब हो तो एक चुटकी त्रिफला चूर्ण रात को सोने से पहले गुनगुने पानी से लेने से टॉक्सिन्स बाहर हो जाएंगे। यदि आपको लगता हो कि वीडियो पसंद करने लायक है तो आप लाइक करें, शेयर करने लायक है तो आप शेयर करें, और यदि आपको लगता है कि वीडियो सब्सक्राइब करने लायक है तो अवश्य ही सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।